इसके कुछ भी हो रहा हो अपने को तो टाइम नहीं है खेलने से, क्यों ना जाए। इसको इसमें लपेट दो। किससे बातें कर रहा है? खुद से बातें कर रहा है। एक मिनट, शर्मा गया क्या तू? डर रहा है क्या तू? ये तू पतला भी हो गया थोड़ा सा। हाँ, इसका वजन कम हो गया बहुत, मतलब बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। डूब रहा है तो उसके अंदर से पतला दी कि पतला दी। नहीं, ये तो ये दिख रहा है 3 महीने खांसी हो रही। खांसी हो रही है, मतलब और कुछ नहीं हो रहा है इसकी। नहीं, परेशानी हो रही है, मतलब दवाई देते हैं सही हो जाता है, फिर इसको कुछ ना कुछ दिक्कत हो जाती है। टच इम्पल टू टच। खांसता रहेगा। निकलता नहीं है। निकलता कुछ नहीं है अभी तो, मतलब दवाई देते हैं जब तो निकलता है। कलर वाइट, जैसे ऐसे भी खाना खाया है, ऐसे पूरा वो तो खाने भी नहीं, हाँ, दवाई की जो वजह मतलब से। जो खाया ना वो निकाल दो। खांसी आएगी तो। हर बार नहीं, लेकिन ये क्या है, परसों रात को इसकी इतनी खांसी नहीं थी। क्या कह रहा है ये तो उधर में करने के लिए कर रहा है, अभी कुछ नहीं कर रहा। ये देखो, अभी ऐसे बैठा रहेगा, बैठ जाएगा? मतलब ऐसे लेटा रहेगा, खांसता रहेगा, थक जाएगा, सोता सोता भी खांसता रहेगा। तब इसको ऐसा मन करता है कि मैं इसको ऐसे गोदी में लूं। तो बैठा हुआ कहाँ गोदी में? फिर ये बोल थोड़ी देता देर बाद में में बोल देता है ये कि खड़े होके सुला दो खड़े मेरे को। होके सुलाओ। पहले तो लेट के खांसता रहता है ना। हाँ, और रात को ज़्यादा होती है इसके, और अभी 2-3 दिन से तो सुबह भी होने लगी इसके। रात को इसका फिक्स टाइम है 12 बजे के बाद 3 बजे तक। 3 बजे बाद ये सो जाता है 5 बजे। फिर अभी ज़्यादा दिक्कत है तो ये 6 बजे उठा तो क्लासेस स्टार्ट हुई तो 7 बजे तक आएगी। क्या? बैठ जा, छोड़ दे कुत्तू। क्या करना है? गुस्सा गुस्सा हो रहा है अभी। अभी भी हो रहा आता है है, नहीं? हाँ। इसकी बात मानो तो ठीक है, नहीं मानो तो फिर ये गुस्सा होता है कि जैसे मैं इसको डराऊं करूं तो फिर ये मुझसे भी गुस्से से ही बात करता है। अब इन 2-3 महीनों में ये स्कूल जाने लगा है। नहीं, स्कूल तो पिछले साल भी जा रहा जा रहा था क्या? था। स्कूल से इसका कोई लेना देना नहीं। स्कूल तो खुद ही कह देता है छोड़ो मेरे को। स्कूल के लिए नहीं होते, होमवर्क भी खुद ही कह देता है करा दो, और मतलब पढ़ाई भी ठीक कर रहा है, तो ऐसी बात नहीं कि पढ़ नहीं रहा। रिटर्न तो नहीं कर रहा, लेकिन ओरल तो इसको 40 तक तो आने लगेगा, कर रहा है थोड़ा। लेकिन इसकी क्या आदत है, खिलौने को मुंह में लेता रहता है। रात को ढक के भी नहीं सो जाता तू है ना? ढकता तो ये है ही नहीं, सर्दी गर्मी कभी नहीं ढकता। हर चीज को मुंह में लेता। हाँ, मुंह में लेगा, ये खिलौनों को लेता ही रहता है। अब इसकी किस चीज की एलर्जी क्या है, मतलब ये इससे ज्यादा परेशान हम हो गए इससे। अब रात में 3 दिन तक जगेंगे, सुबह फिर उठ के जाना, परेशानी तो होती है। और ये सो जाएगा फिर 3 बजे बाद। परेशान तो यार ये भी हो रहा, थक जाता है, ये सोचता है कभी तो सांस नहीं आ रहा, कभी क्या। लेकिन ये डॉक्टर, ये जो अशोक गुप्ता है ना, ये तो कुछ बोले नहीं। ये तो बोल रहे हैं कि इसको एलर्जी की खांसी है। कुछ नहीं होगा, कोई कुछ भी बता दे आपको, उससे होगा कुछ नहीं। कोई भी नहीं सही कर सकता, करेगी तो ये तो होम्योपैथी बोल से। रहे हैं कि ये ठीक नहीं होगी, नेबुलाइज से इसको आराम मिल जाएगा, थोड़े टाइम के लिए ठीक हो जाएगी, लेकिन ये ठीक नहीं होगी, ऐसे बोल रहे हैं। वो तो है ही, तो खांसी तो जिद्दी है इसकी, आज की थोड़ी है। 2 साल ये तो इंजेक्शन के लिए भी बोल जब भी रहे खांसी जुकाम बुखार भी हुआ है तो खांसी नहीं, बात तक परेशान ही किया ना इसको। हाँ, ये तो हम अपने पास लिखा हुआ है, तो वो ऐसी लंबी खांसी है ऑटोमेटिक पूछने की जरूरत नहीं, एलर्जी काफी होती है। नहीं, लेकिन अभी बहुत ज्यादा परेशान हो रहा है, मतलब
इसको देख के ऐसा लगता है कि ज्यादा परेशान हो गए। इसकी बात, इसका कारण भी है। अच्छा, अपन कमरे में सोते हैं वहाँ पे, फिर ले लिया तूने इसको। इसको मत ले, पापा है मेरे, इससे खेल ले, ठीक है? जय जय ये, ठीक है यार, ये जय जय है, ये ले ले तू, इससे खेल ले। हाँ, हाँ वहाँ जहाँ सो रहे हैं अपन, बैठा है ये कमरे में, वहाँ नमी तो नहीं है? नहीं वॉशरूम लेकिन मम्मी तो लगी नहीं वो ओपन एरिया है मतलब ये भी कोई लगी नहीं, मतलब वो होटल का कमरा है क्या? पहली बार गए हैं अपन तो, रह रहे हैं ना। हाँ, मतलब तो पता होगा ना सीलन आती है नहीं आती? नहीं सीलन नहीं, बस बात कर। शैतान भी है ये। हाँ बहुत। शैतान बेवकूफ करता, लेकिन ये स्कूल में नहीं करता। फिर ले लिया तूने यार, ये मैं यार बोल तो- रहा हूँ, मैं मेरे जय जय हैं वो मैं नहीं दूंगा। हमारे घर पे खुद की नानी की और आपके 3 ही जगह करता है शैतान, चौथी जगह नहीं करता है। अच्छा, हमारे घर पे करेगा, खुद की नानी करेगा, आपके करेगा, बाकी वैसे कहीं नहीं होता। स्कूल में नहीं होता, करता ही चुपचाप करता है। जैसे अभी आपके सामने कर रहा है ना, वैसे नहीं, इसकी हिम्मत ऐसे कर लेगा वो। गुन्ना है। हाँ यहाँ पे कैसा ऐसा, हाँ वो जान पहचान हो गई, बहुत देर हो गई तो फिर स्टार्ट हो जाता है। जैसे और कल हमारा यहाँ भी गए थे तो वो भैया ऐसे बोल रहे थे घर पे कैसे संभालते हैं, ये वहाँ पे भी बहुत शैतानी कर रहा था कभी उनके ऐसे डोर खोल रहा था। और के बच्चे 2 डायनासोर के बाद एक हिरन, एक डायनासोर, एक ही बड़ा डायनासोर। किससे बातें कर रहे हो? और इसका नेचर तो मतलब ऐसा ही है, अकेला रहना ज़्यादा पसंद करता है और बच्चों के साथ कम ही रहता है। इसको सारी चीज़ें इसी को चाहिए, कोई ले लेता है तो लड़ने लग जाता है उनसे। अच्छा, हाँ, उनको ऐसे कह देता है वो दीदी और बच्चा, तुम तुम्हारे घर जाओ। गिर मत जाना तू यार, सुन रहा है क्या? हाँ गिर मत जाना। चलो 2 बजे बस, बहुत खेल लिया, वो डांटेंगे अंदर। पॉटी कैसी हो रही है तेरे को? अभी इसके बॉडी का कलर थोड़ा चेंज है, क्या जैसे ये डेली करता है उससे क्या चाहिए? थोड़ी ऐसे, थोड़ा ऐसे ब्लैक सी हो गई है। यार वो इंजेक्शन ही लगाते थे, क्या है कुछ नहीं। मामा नहीं हट रहा। तो 1-2 बार तो पिट ही जाता होगा ऐसे ही जिद्दी हो। पीठ चल रहा है, मैं फिट जाता है। ये पीछे से ही पीठ देगी तो बात है, वैसे तो नहीं पिटता नहीं। बाकी ऐसे इसकी कोई बात नहीं सुन रहा ना, फिर ये मुझे आके बोलेगा कि मम्मा इसने ऐसे नहीं किया, आप चलो। ये जानता ही मेरे को पीटती, उसको पीट देगी। फिर उनको ऐसे और बोलता है, फिर उनको मेरी मम्मा को बुलानी